नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं व्हाट्स इनसाइड। आज आप देखने वाले हैं एक सीलिंग फैन के अंदर क्या क्या होता है, यानी इनसाइड ऑफ एन सीलिंग फैन। अब जो हमारा सीलिंग फैन का सीलिंग हैंडल होता है उसको खोलने जा रहे हैं। वो इस एक नोट से लगा होता है हमारे फैन के साथ। इसको हम कॉन्टैक्टर कहते हैं, इसको हम डिस्कनेक्ट करने वाले हैं सभी वायर से। हमारा सभी वायर डिस्कनेक्ट हो गया है। अभी हम हमारा जो होल्डर होता है, कैपेसिटर और कनेक्टर का होल्डर होता है, उसको खोलने वाले हैं हमारे मेन फ्रेम फैन के बॉडी से। हमें इस होल्डर को निकालने के लिए हमको इस तीनों वायर को पहले हमको कैपेसिटर को निकाल देना है ऐसे। उसके बाद हमारा जो तीनों फैन का वायर है उसको हम इस होल के अंदर से डालकर ऊपर निकाल देंगे। हाँ, देख रहे हैं जैसे कि हमने निकल लिया है सभी तीनों वायर को। अब हम इस होल्डर को निकल लेंगे। उसके बाद हम इस फैन को खोलने जा रहे हैं। हमने इस वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं बनाने के लिए हमने पहले से इसका तीनों ब्लेड खोल दिया है, जिसका स्क्रू इधर देख रहे हैं आप लोग। ए दो और ए दो हमारा ब्लेड का स्क्रू है, और ये तीन स्क्रूज हमारे फैन के बॉडी को लॉक करने के लिए है। हमारा फैन का बॉडी कॉमनली कास्ट आयरन से बना होता है। अब हम इसको खोलने जा रहे हैं। जो कि आप देख रहे हैं हमने तीनों स्क्रूज खोल चुके हैं। अभी हम इस फैन को खोलने वाले हैं। इस तरीके से हम इस एक स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसको ट्विस्ट करेंगे, और थोड़ा लूज करने के बाद हम अगर बॉडी को शेक करेंगे तो हमारा फैन खुल जाएगा। हाँ, आप जो देख रहे हैं हमने खोल चुके हैं इस फैन को। अभी हम इसके अंदर देखेंगे। इसको हम रोटर कहते हैं और इसको हम स्टेटर कहते हैं।
जो कि रोटर के ऊपर 2 वाइंडिंग होता है, एक इनसाइड वाइंडिंग और एक इनर वाइंडिंग और एक आउटर वाइंडिंग होता है। और ये तीनों वायर होते हैं, एक कॉमन होता है और दोनों वाइंडिंग का एक टर्मिनल होता है और एक कॉमन होता है टर्मिनल, जो कि दोनों वाइंडिंग के और एक टर्मिनल से कॉमन होता है। हम इसको ऐसे निकालेंगे। जो हमारे मेन फ्रेम्स है, ये रहा हमारा फैन का रोटर, जो कि इंडक्शन मोटर के प्रिंसिपल में काम करता है। आउटर वाइंडिंग है हमारा इनर वाइंडिंग। इस दोनों के वाइंडिंग के अंदर मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होकर हमारा फैन घूमता है। और जो आप देख रहे हैं, हमारा जो येलो वायर है जो कॉमन हुआ है इस दोनों के, जो देख रहे हैं येलो वायर से कनेक्ट हुआ है, ये हमारा कॉमन हुआ है। एक अंदर के टर्मिनल से अंदर इनर वाइंडिंग का टर्मिनल से कनेक्ट हुआ है और एक आउटर वाइंडिंग के टर्मिनल से कनेक्ट हुआ है। और एक जो है और एक टर्मिनल हमारा आउटर वाइंडिंग का जो हमारा ब्लू वायर में गया है, और एक जो रेड वायर है जो इनर वाइंडिंग के और एक टर्मिनल है। और हमारा जो वाइंडिंग है, जो एक एक कोर है, ये एक एक स्लॉट है जो वाइंडिंग हुआ है। ये वाइंडिंग सब वेव फॉर्म में होता है। अगर आपको वेव फॉर्म जानना है तो हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, तो मैं आपको वेव फॉर्म कैसा होता है, वेव फॉर्म का वाइंडिंग कैसा होता है बता दूंगा। अब हम आपको सिंपली बता दे रहे हैं, अगर आप एक वाइंडिंग इस डायरेक्शन में होगा तो नेक्स्ट वाइंडिंग इस डायरेक्शन में होगा, और ये वाइंडिंग अपने आपस में सीरीज होगा पूरा, और एक सीरीज होगा, ये भी वेव फॉर्म में होगा। और ये हमारा जो लैमिनेटेड स्टील और लैमिनेटेड आयरन कोर होता है, जो कि स्लॉट वाइज होता है, जो हमारा बहुत ही पतला पीस को आयरन पीस को प्लेट को लगाकर एक बनाया जाता है, जिससे कि हमारा हिस्टैरिसीस लॉस और एडी करंट लॉस कम होता है, जिससे हमारा फैन अच्छे से और लॉन्ग लास्टिंग चलता है। और ये हमारा बियरिंग है, जिससे हमारे फ्रिक्शन बना रहता है हमारा फैन का, रोटर से फैन का बॉडी का फ्रिक्शन बना रहता है। और ये और एक बियरिंग है, और ये हमारा स्टेटर है, जो कि स्ट्रेट रहता है, इसलिए इसको स्टेटर कहते हैं, जो कि हमारा मैग्नेटिक फील्ड को ऑब्जर्व करके हमारा सीलिंग फैन को घुमाता है। इसी के साथ आज का हमारा वीडियो ख़त्म होता है। और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो एक लाइक दबा दीजिए।